हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे कौन सा कफ सिरप सूखी खांसी में यूज किया जाता है और कौन सा कफ सिरप बलगम वाली खांसी में यूज किया जाता है। कफ सिरप दो प्रकार की होती हैं, एक ड्राई कफ सिरप मतलब इसमें बलगम नहीं होता है और दूसरी होती है वेट कफ सिरप जिसमें बलगम होता है। इन्हें प्रोडक्टिव कफ सिरप कहते हैं और ड्राई कफ सिरप को नॉन प्रोडक्टिव कफ सिरप कहते हैं। चलिए आइए हम जानते हैं कौन सी खांसी में कौन सी सिरप इस्तेमाल करनी चाहिए। कभी कभी होता है कि ड्राई कफ सिरप हमें ज़रूरत होती है और हम वेट कफ सिरप ले आते हैं तो हमारी खांसी सही नहीं होती। जैसे कि कभी कभी हमारे सूखी खांसी होती है, हम ले आते हैं बलगम वाली खांसी तो हमारे खांसी सही नहीं होती। और कभी कभी हमारे बलगम वाली खांसी होगी और हम ले आएंगे सूखी खांसी की सिरप तो कैसे खांसी हमारी सही हो सकती है। इसलिए हमें इन चीज़ों पे बहुत बारीकी से ध्यान देना चाहिए। ड्राई कफ सिरप को कैसे हम पहचान सकते हैं आइए हम अभी आगे बताएंगे, और वेट कफ सिरप को कैसे हम पहचानेंगे ये आगे हम आपको बताने वाले हैं। बलगम वाली खांसी में हमारा गला बैठ जाता है और छाती में बलगम हो जाता है। अगर हमारे केवल सूखी खांसी हो जाती है तो हमें कौन सी सिरप लेनी चाहिए। जैसे आप देखते हैं इसमें देख रहे हैं डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन, और इसमें ड्राई कफ मतलब सिरप में देख रहे हैं ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी के लिए ये सिरप है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मतलब डी मतलब ड्राई कफ, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मतलब डी, ऐसे पहचान लीजिए डी मतलब ड्राई कफ। ये सिरप केवल ड्राई कफ के लिए ही है मतलब सूखी खांसी के लिए ही आप दे सकते हैं। कोई दूसरी खांसी के लिए जैसे बलगम वाली खांसी में आप यूज नहीं कर सकते, उसमें ये फ़ायदा नहीं करेगी आपको। इसका यूज केवल आप सूखी खांसी में ही दे सकते हैं। अगर बलगम वाली खांसी में इसका यूज करेंगे तो उसमें बिल्कुल ही फ़ायदा नहीं करेगी। अगर आपके केवल सूखी खांसी है तो यही सिरप आपको लेनी है। इसमें एडल्ट्स का डोज 5-5 ml 3 टाइम रहेगा और बच्चों का डोज जो 3 साल से नीचे हैं या 1 साल से नीचे हैं उनका रहेगा 2.5 ml 3 टाइम। ड्राई कफ प्लस रनिंग नोज मतलब हमारी सूखी खांसी और नाक बह रही है तब हमें कौन सी सिरप देनी चाहिए। तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मतलब डी सूखी खांसी, क्लोरफेनिरामिन मतलब क्लोरफेनिरामिन रनिंग नोज है तो क्लोरफेनिरामिन की सिरप देंगे, प्लस डाइफेनिल हाइड्रामिन ये भी रनिंग नोज के लिए है। नोज के लिए आप 2 साल्ट यूज कर सकते हैं, क्लोरफेनिरामिन डाइफेनिल हाइड्रामिन। अगर आपके सूखी खांसी है और रनिंग नोज है तो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन मतलब डी ड्राई कफ प्लस क्लोरफेनिरामिन एंड डाइफेनिल हाइड्रामिन ये रनिंग नोज के लिए मतलब अगर नाक बह रही है और सूखी खांसी है तो इन चीज़ों में आपको डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन और क्लोरफेनिरामिन यूज करना है। और सिरप आपको अलग अलग कंपनियों की मार्केट में मिल जाएंगे, लेकिन साल्ट आपको यही यूज करना है ड्राई कफ एंड प्लस रनिंग नोज में। ड्राई कफ अगर रनिंग नोज है तो साल्ट आपको यह यूज करना है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन प्लस क्लोरफेनिरामिन एंड डाइफेनिल हाइड्रामिन। जैसे ये आपकी सिरप है कौन सी, फेंसाडिल डीएक्स, इसमें फार्मूला आप देखिए डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन एंड क्लोरफेनिरामिन मिलिएट। ये आपका सिरप का फार्मूला है इसका ड्राई कफ का एंड रनिंग नोज का, जो जिसमें आपकी जैसे नाक बह रही है सूखी खांसी है तो उसमें ये सिरप बहुत बढ़िया काम करते हैं। ये आपने हो सकता है यूज भी किया हो एक बार। इस सॉल्ट की दूसरी भी सिरप मार्केट में आती हैं जिन्हें आप ले सकते हैं। ये तो एग्जाम्पल के तौर पे हमने आपको बता दिया जिसमें आपको आसानी हो समझने में। जैसे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन है, क्लोरफेनिरामिन है। जैसे आपके नाक बहुत ज़्यादा बह रही है, सूखी खांसी है, उसमें बहुत ज़्यादा काम करेगी। कभी कोई क्लोरफेनिरामिन नहीं होता है तो उसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन प्लस डाइफेनिल हाइड्रामिन होता है। जैसे क्लोरफेनिरामिन नहीं हुआ तो ये 2 चीज़ होती हैं। अगर आपके सूखी खांसी है, रनिंग नोज है और नाक बंद है तब हमें यहाँ कौन सी सॉल्ट यूज करना है। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन ये सूखी खांसी के लिए, क्लोरफेनिरामिन अगर आपका रनिंग नोज है उसके लिए यूज करना है। ये फेनिलेफ्रिन कंजेशन अगर आपके कंजेशन है जैसे नाक बंद है तब आपको फेनिलेफ्रिन यूज करना है इसमें। ये तीनों फार्मूले अलग अलग हैं। ड्राई कफ के लिए डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन डी ड्राई कफ, क्लोरफेनिरामिन रनिंग नोज और फेनिलेफ्रिन कंजेशन के लिए। तीनों आप आसानी से समझ सकते हैं। और ये सॉल्ट सेम है, बस सिरप आपको अलग अलग कंपनी में मिलती रहती हैं।
कभी कभी हमारे सूखी खांसी रहती है प्लस नाक बंद रहती है, तब भी हम इस सिरप का यूज कर सकते हैं। जैसे सूखी खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथर्फिन होता है, उसमें फिनिलिफ्रिन होता है, क्लोरफेनिरामिन तो साथ में इसमें ज़रूर रहेगा, तो इसलिए भी इस सिरप का ज़रूर यूज करें। चलिए आगे देखते हैं वेट कफ के बारे में। वेट कफ मीन्स प्रोडक्टिव कफ सिरप। पहला है इसमें सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट और दूसरा गुआफेंसिन और तीसरा अमोनियम क्लोराइड और चौथा ब्रोमहेक्सिन और पांचवा है अमरक्सोल। ये पांचों जो सॉल्ट हैं आपको वेट कप में मिलेंगे। पहला है सोडियम एंड पोटेशियम सिट्रेट, गुआफेंसिन ये आपने ज़्यादातर देखा होगा, अमोनियम क्लोराइड ये भी देखा होगा, ब्रोमहेक्सिन ये भी देखा होगा, अमरक्सोल पर दूसरे नंबर वाला, पाँचवें नंबर वाला ये आपने ज़्यादातर सिरप में देखा होगा। और ये तीसरे नंबर वाला भी अमोनियम क्लोराइड, ये तीन आपने ज़्यादातर सिरप में देखे होंगे क्योंकि ये वेट कप में ज़्यादातर पाए जाते हैं। ये जैसे किसी के बलगम वाली खांसी है तो अच्छी तरह ब्रोंकोडायलेटर्स में क्या होता है, सॉल्ब्यूटामॉल होता है, लिगोसॉल्ब्यूटामॉल होता है और टर्बिटालिन होता है। इससे जब हमारी छाती में बलगम जमा हो जाती है तो ये हम सॉल्ब्यूटामॉल, लिगोसॉल्ब्यूटामॉल, टर्बिटालिन प्लस उधर के फार्मूले जो होते हैं गुआफेंसिन के सिरप जो होती है यूज करते हैं, जो अंदर के बलगम को हमारी गलाकर खांसी सही करते हैं। वो भी सिरप उधर जैसे बलगम वाली खांसी है, जो हमारे अंदर के बलगम जमी होती है उसे धीरे धीरे गलाकर हमारी खांसी को सही करते हैं। ऐसे ही काम हमारा ब्रोंकोडायलेटर्स करते हैं। हमारी छाती में कभी भी बलगम जमी होती है तब सांस लेने में हमें बहुत दिक्कत होने लगती है, तभी हम लिगोसॉल्ब्यूटामॉल, सॉल्ब्यूटामॉल या टर्बिटालिन का यूज करते हैं, जो छाती की जो बलगम है उसे धीरे धीरे गला देता है और हमें सांस लेने में दिक्कत नहीं होती है। ज़्यादातर बुजुर्ग लोगों में ये ज़्यादा यूज होता है क्योंकि उन्हें सांस लेने में कभी कभी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो ब्रोंकोडायलेटर्स वाली सिरप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है क्योंकि उन्हें खांसी बलगम वाली तो होती ही है, छाती में भी बलगम जमा होने के कारण दिक्कत बहुत ज़्यादा होती है। ब्रोंकोडायलेटर्स का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने से शरीर में कंपन होने लगता है, इससे आसान से करना चाहिए इस्तेमाल इसका। ये 7 एग्जाम्पल आप खांसी सिरप के हैं आपके, जो आपको वेट कफ सिरप में और ड्राई कफ सिरप में दोनों में यूज कर सकते हैं। पहला है टस्क्यू डीएक्स जो सूखी खांसी में यूज कर सकते हैं। दूसरी सिरप है कोरेक्स डीएक्स जो भी सूखी खांसी में यूज कर सकते हैं। तीसरी है बीनाड्रिल, ये भी आपको सूखी खांसी में ज़्यादातर यूज की जाती हैं। और ये नीचे है चौथे नंबर पे अस्कोरिल एलएस, ये वही ब्रोंकोडायलेटर फार्मूले के साथ है, लिगोसॉल्ब्यूटामॉल और गुआफेंसिन होती है। ये जैसे छाती में बलगम है, खांसी है बलगम वाली, तब यूज की जाती है। ये ग्लिंटस बीएम है आपकी टर्बिटालिन, ये बलगम वाली खांसी में यूज करती है। ये टस्क्यू एलएस है, ये भी आपकी बलगम वाली खांसी में यूज की जाती है। और ये आपकी रही मेन एक 7वें नंबर पे है, जो ये 6 सिरप के बाद एक 7वें नंबर पे। जैसे किसी के सूखी खांसी भी है, साथ में बलगम वाली खांसी भी लग रही है, तो हमें ये आती है ग्लिंटस नाम से सिरप, तो इसको हम यूज कर सकते हैं। इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन है, क्लोरफेनिमेलिएट है, गुआफेंसिन है एंड अमोनियम क्लोराइड है। इसमें 7 फार्मूले, मतलब सूखी खांसी का फार्मूला तो है ही है, प्लस बलगम वाली खांसी के फार्मूला भी है, तो इसलिए हम दोनों खांसी इसमें सही कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए